अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। फ़िलहाल मैं हूँ दोस्तों सिंगरन कुंडा में हूँ। देखो गाड़ी खाली तो नहीं हुई आज अपनी, ठीक है ना। बढ़िया सा चावल बना रहा हूँ दोस्तों, वाइट राइस है, मसूर का दाल बना रहा हूँ, ठीक है। मसूर का दाल बना रहा हूँ दोस्तों, लेकिन एकदम सूखा दाल बना रहा हूँ, सूखा एकदम बगैर टमाटर का, ठीक है। सिंगरन कुंडे में मत भाई, गाड़ियाँ इधर खाली ना हो रहे। जो भी अपने ड्राइवर भाई लोग हैं, कासमुख के, वैद्युत के, पुष्पक के, मत इधर गाड़ियाँ खाली ना हो रहे, ठीक है ना।